उम्मीद है कि आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आएगी। पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इंशाल्लाह मैं फिर किसी नई रेसिपी के साथ हाजिर होंगी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है? मैं ठीक ठाक हूँ और दुआ गो हूँ अल्लाह पाक की बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में कि अल्लाह पाक आप सबको अपनी हिफ्ज़ व ईमान में रखे। अगर आप ज़ारा फूड चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज मैं बना रही हूँ चरसी चिकन कढ़ाई, बड़े मज़े की, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में। उसके लिए मैंने ये 1500 ग्राम जो है वो चिकन ले लिया। इसको धो के साफ़ सुथरा करके, बहुत बड़ी मैंने इसकी बोटियाँ नहीं रखी, इसमें छोटी बोटियाँ अच्छी लगती हैं। 5 अदद मैंने टमाटर ले लिए, 5 से 6 अदद हरी मिर्चें, उनको बारीक कटिंग कर लिया। थोड़ा सा हरा धनिया है। इस तरह के 2 कप जो है, ये 1 कप है, 2 कप मैं भर के ऑयल डालूंगी। उसके बाद हम चिकन अपना जो है उसको फ्राई करके ये ऑयल जो है वो बकाया निकाल लेंगे। 2 टीस्पून काली मिर्च है, ब्लैक पेपर है, 1 टीस्पून नमक है, खाने का 1 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट है और खाने का 1 चम्मच ही अदरक का पेस्ट है। सबसे पहले अल्लाह का नाम लेंगे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, और चूल्हे की फ्लेम को ऑन करेंगे। ऑयल हम अपना डाल देंगे कढ़ाई में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हम अपना दूसरा कप जो है ये भी ऑयल का मैंने डाल दिया। ये तकरीबन 550-600 ग्राम बनता है ऑयल जो है ना, जो इसमें क्या है। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अपना नमक जो है हम इसमें डाल देंगे और अच्छी तरह इसे मिक्स करेंगे। अपना चिकन उठाएंगे और डाल देंगे अपने इस बर्तन में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और इसको अच्छी तरह हम 5 से 6 मिनट लगेंगे इसका कलर चेंज होने में और इसे फ्राई होने में। 1.5 कप पानी का मैंने अपनी इस पतीली सासपान में रखा है। चूल्हे की फ्लेम को ऑन करती हूँ। मैंने जो अदरक और लहसुन का ये पेस्ट है, ये मेरा पानी गर्म होता है तो मैं इसमें डाल के 3-4 उबाल इसको दिला लेती हूँ। ये हम अपने लहसुन का जो पेस्ट है ये इसमें मैंने डाल दिया और ये अदरक का पेस्ट मैंने डाल दिया। और 2-3 इसको उबाल आ जाए, क्योंकि जो ये चरसी कढ़ाई बनती है ना, इसमें आप अदरक कूट के नहीं डाल सकते, इसका पानी डलता है। लहसुन भी आप कूट के नहीं डाल सकते, इसका पानी जाएगा। तो मैं इसको 2-3 उबाल दिला लूँ। ये चिकन हमारा अच्छी तरह फ्राई हो चुका है। अब ये जो एक्स्ट्रा ऑयल है इसमें ये मैं डाल दूँगी अपने दूसरे थोड़े बर्तन में। जो मुझे ऑयल ज़रूरत होगा वो मैं इसमें इस्तेमाल करूँगी। बिस्मिल्लाह। माशाल्लाह जी, जितना ऑयल मैंने निकालना था निकाल लिया। तकरीबन ये 1 कप के आसपास ऑयल अभी कढ़ाई में है। अब हम ये अपने टमाटर ले लेंगे। और इनका 2-2 हम इनके पीस बना लेंगे। ये साइडें हम इनकी उतारेंगे। माशाल्लाह जी, ये अदरक और लहसुन वाला जो पानी है ये भी हम इसमें अब इस वक्त ऐड कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चूल्हे की फ्लेम मैंने नीचे से थोड़ी मंदम की हुई है, क्योंकि गर्म ऑयल में अगर पानी की कोई चीज़ चली जाए तो पास खड़ा रहना मुश्किल हो जाता है और अपनी बचत करने की ना। अब हम इसमें डाल देंगे अपने ये जो टमाटर हैं, इनके 2-2 पीस करके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत कम मसालों से ये रेडी होती हैं जो ये चरसी कढ़ाई जाते हैं। माशाल्लाह जी, टमाटर डाल के हम लगाएंगे ढक्कन और मैं मिलती हूँ आपसे 12 से 15 मिनट के बाद। फ्लेम मैंने दरमियानी रखी हुई है ताकि हमारा जो चिकन है ये भी टेंडर हो जाए और टमाटर हमारे भी गल जाएं। माशाल्लाह जी, 15 मिनट हो चुके हैं। अच्छी तरह हमारा जो गोश्त है ये भी गला हुआ है और टमाटरों का छिलका भी हम रिमूव कर लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस तरह सारे टमाटरों का हम छिलका रिमूव कर लें। माशाल्लाह, इसको हम हिलाएंगे ताकि हमारे जो टमाटर हैं ये देखें इतने प्यारे ये गल चुके हैं कि मैं इस तरह इन्हें करूँगी तो ये मैश हो जाएंगे। अब मैं इसमें साथ डाल दूँगी ये हरी मिर्चें जो हैं,
क्योंकि ये बनती हरी मिर्चों से है ना, ये जो कढ़ाई है। और इसमें अब मैं डाल दूंगी ये काली मिर्च, ब्लैक पेपर। और अच्छी तरह हम इसे भुनेंगे 5 से 7 मिनट, क्योंकि गोश्त हमारा जो है वो टेंडर हो चुका है। सिर्फ टमाटरों को हमने इसके साथ ही इसकी बुनाई करनी है। बिस्मिल्लाह जी। 3 से 4 मिनट मैंने हल्की आंच पे ढक्कन लगा के ब्लैक पेपर डाल के ना, और चुटकी बराबर मैंने इसमें नमक और डाला था। नमक आप अपने जायके के मुताबिक डालें, नमक कम हो डाल सकता है। अब हम इसे करेंगे डिश आउट बहुत कम मसालों के साथ। देखें जी हमारी माशाल्लाह ये चिकन चर्सी हांडी जो है रेडी हुई है। बिस्मिल्लाह। हमारी चिकन चर्सी कढ़ाई रेडी हुई है। तो थोड़ी सी ग्रीन मिर्चें हैं मैंने जो बचा के रखी थी, और थोड़ा सा ये हरा धनिया हम इसके ऊपर गार्निश करेंगे बहुत ही कम मसालों के साथ। नमक और ब्लैक पेपर के साथ ये चर्सी कढ़ाई रेडी होती है, और बाद में हरा धनिया और ग्रीन मिर्चें जो हैं इसमें यूज़ होती हैं। उम्मीद है कि आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आएगी। पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इंशाल्लाह मैं फिर किसी नई रेसिपी के साथ हाज़िर होंगी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।